रहमान अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाईजान आज मैं मौजूद हूँ चाचा अमीन के पास। ये आपको ख़ुद ही बताएगा कि इसको पैसे पहले कितना शौक़ हुआ था भाईजान, ठीक है ना। बस अभी आज जो है ना वीडियो बना रहा हूँ माशाल्लाह भाईजान। ये है हमारा चाचा अमीन। अस्सलाम वालेकुम चाचू। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है भाई? दुआ है जी, शुक्र है। क्या हाल है? ठीक हो? खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है। ठीक हो जी? खैरियत है? करम अल्लाह पाक का। जी चाचा बकरी का कि में शौक़ था तो पहले? ये हमारा ख़ानदानी शौक़ है। अच्छा जी। और ख़ानदानी का शौक़ है। ये कमोबेश 1,24,000 अम्बिया है और सारे अम्बियाओं की ये सुन्नत है बकरियाँ पालना। तो अम्बिया की सुन्नत है। अच्छा जी। और अल्लाह पाक ने हर नबी से बकरियाँ चरवाई है। मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, ये हदीस है मेरे पास मौजूद है, मैं सबूत दूंगा इसका। अच्छा कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बकरियाँ भी चराई और उजरत पे भी चराई। जी जी। अच्छा जी। उजरत पे भी बकरियाँ चराई। और इसीलिए मेरे पास अल्लाह का शुक्र है, मेरे को कारोबार या मेरे खाने पीने की भूख नहीं है। मेरे पास अल्लाह के जहाँ बहुत कुछ है, लेकिन मैं ये अपने शौक़ के लिए बचपन से ख़ानदानी शौक़ है, उस वक्त से लेकर आज तक हमारे घर में से जानवर नहीं हुआ। जी जी। अच्छा जी। हमारे घर में से जानवर ख़त्म नहीं हुआ। एक दो बकरियाँ लाजमी रहे। एक दो तो मेरे पास तकरीबन 150 बकरी हो गई थी। अच्छा जी। वो 150 बकरी फिर आहिस्ता आहिस्ता, मैं बूढ़ा आदमी हूँ, अब मुझसे बनती नहीं है, होती नहीं है। इनकी खुराक पूरी नहीं कर सकता, सिर्फ ये सब चारे पर नहीं पलती। अच्छा जी। इनके लिए दरख्त ढूंढने पड़ते हैं, बेरी का दरख्त, कीकर का, सिरस का, कंडा, करी, जो दरख्त ये खाते हैं हम ऐसे फी सबीलिल्लाह कहीं से मिल जाए वहाँ से लेते हैं, वरना पैसे से मिलता है वो भी लेते हैं। अच्छा और काट के लाते हैं। अभी 15 मिनट पहले जवेद भाई के आने से पहले मैं एक दरख्त काट के लाया, कीकर का, आपको शायद नजर होगा, वो खा रही हैं। जी जी। अच्छा जी। ऐसी ये गठरी जो दिख रही है, ऐसी 10 गठरियाँ रोज लाता हूँ। 8 बकरियाँ हैं मेरी। जी जी। अच्छा। 8 बकरियों के लिए 10 गठरियाँ रोज होती हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह बकरियाँ मेरी शाम को जब बैठती हैं तो ऐसे सोती हैं जैसे कि बेनज़ीर भी कभी नहीं सोती होगी। अच्छा जी। इतना सुकून से। और घर में जो इनकी खुराक है वो दाना, दलिया, चोकर, वंडा, हर चीज़ मौजूद है। अच्छा जी। लेकिन अभी मैं इनको दे नहीं रहा हूँ। वो इसलिए नहीं दे रहा हूँ कि एक दफ़ा इन्होंने मुझे धोखा दिया है। ये नवे दूध हुई थी फिर गई। अच्छा जी। इसलिए मैंने खुराक की तरह इनके लिए कमी की है। ये थोड़ी सी आपको कमज़ोर दिख रही हैं। मेरी बकरियाँ तकरीबन ये 100 किलो से वजन इनका ऊपर है एक बकरी का। अच्छा जी। और मेरे पास एक बकरा तकरीबन 8 महीने का है अभी। अच्छा जी। वो बकरियाँ नवे करता है, लेकिन अभी है बच्चा, वो उधर फिर। अच्छा ये वाला बकरा है जी। हाँ, ये वाला बकरा है, ये आ रहा है। हाँ जी जी। अच्छा ये 8 माह का है? 8 माह 15 दिन का हुआ अभी ये। अच्छा माशाल्लाह जी। हाँ ये 15 दिन का था जब मैं लेके आया था। अच्छा जी। इसको मैंने 2 बकरियों का दूध पिलाया। जब बकरियों का दूध खत्म हो गया, अब भी इसको 1 किलो दूध मैं रोजाना शाम को पिलाता हूँ। अच्छा जी। और ये बकरियाँ नमी करते तकरीबन ये 2000, 1500, 1000 रोज मुझे कमा के देता है बकरा। वो कैसे कमा के देता है आपको? वो जी लोग आते हैं, शौकीन लोग आते हैं, बकरियां लगवाते हैं, बकरियां नवे दूध होती हैं उनकी। अच्छा जी। वो 1000, कोई 1000 दे जाता है, कोई 500 दे जाता है, कोई 200 दे जाता है, कोई कुछ भी नहीं देता। अच्छा जी। मैंने कभी उनसे पैसे मांगे नहीं किसी से, जो अपनी खुशी से जो दे जाता है वो ले लेता हूँ। अच्छा अच्छा। और इसकी खुराक है अल्हम्दुलिल्लाह, नमाज पढ़ता हूँ, 5 वक्त की नमाज पढ़ता हूँ। जब भी अल्लाह से दुआ मांगता हूँ पहले अपने बकरियों का हक में मांगता हूँ, अल्लाह पाक मेरी बकरियों को सेहत दे। अच्छा जी। और अल्हम्दुलिल्लाह 15 साल से मैंने बकरियाँ रखी हुई हैं। एक बकरा जो तकरीबन 1.5 लाख की कीमत का होता है, उसको बेचकर एक बैल लेता हूँ हर कुर्बानी पे। अच्छा जी। हाँ जी। वो अल्लाह पाक बरकत देता है। अच्छा जी। और मेरे मोहल्ले वाले बहुत खुश हैं, उनके घर में बच्चा पैदा होता है, जब भी उनको बकरियों का दूध जरूरत होता है वो बर्तन लेकर मेरे पास आ जाते हैं, मैं दूध निकाल के देता हूँ। फी सबीलिल्लाह। कभी 1 रुपए का लालच नहीं किया। कोई मरीज आ जाता है, दवाई के लिए इस्तेमाल करता है, ले जाता है, मैं कभी उनसे पैसे नहीं लेता, पैसे नहीं मांगता मैं। अच्छा जी। वो जी अल्लाह मुझे दे रहा है, मैं उनको दे रहा हूँ। बिल्कुल बिल्कुल। अल्लाह का माल है, अल्लाह के माल का जितना सदका हो हक हलाल माल है। और ये अम्बिया की सुन्नत है, इनको खिलाना सवाब है। अच्छा जी। और इन बकरियों ने मेरा तकरीबन नुकसान भी बहुत किया है। मेरे कपड़े खा जाती हैं, मेरी चादर खा जाती हैं। अच्छा जी। कोट खा गई थी। मैंने कभी इनके मुंह पे आज तक जिंदगी में थप्पड़ नहीं मारा। अच्छा जी। और जो भाई सुने, कभी भी अल्लाह के वास्ते इन बकरियों के मुंह पे कभी थप्पड़ न मारे, क्योंकि अल्लाह के नबी प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन बकरियों के मुंह का बोसा लिया करते। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा जी। लोग तो कहते हैं कि जब ये ब्रीड कराने आते हैं ना लोग, तो आप तो कह रहे हैं कि पेमेंट लेते हैं, आपने पेमेंट क्यों लेते हैं? ये तो कहते हैं कि शरई, तो ये तो भाईजान तो। हाँ जी। हाँ जी। पेमेंट यूँ लेता हूँ कि मैं बूढ़ा आदमी हूँ, मजदूर आदमी हूँ, मेरे तक वो खुद ब खुद खुश होकर मुझे देकर जाते हैं। अच्छा। वो कहते हैं बाबा ये बकरे की खुराक
अच्छा फीस अच्छा नहीं है, ये बकरे की खुराक है। अच्छा जो अच्छा। फीस समझ लो। अब ये देखे सामने 3 बकरियां दिख रही है आपको काली। हाँ जी जी, ये ब्लैक वाले। अच्छा ये जी। मेरे हम पड़ोसी की हैं। अच्छा। और ये तीनों इस बकरे से नवे दूध हुई हैं। 3 दिन हो गए यहाँ मेरे पास भी हैं और मैं खिला भी रहा हूँ इनको। अच्छा जी। हाँ जी। कभी उस शख्स से मैंने ये नहीं कहा कि अभी मुझे तो 1 बाल्टी पानी की भर के दे दे कि मेरी बकरियां पानी पी लेंगी। अच्छा जी। हाँ जी। अब ये क्या तू कोई इनमें से कोई बकरी सेल करना चाहते हो आप? अगर ये कोई अच्छे पैसे देगा तो सेल कर दूंगा। अच्छा, तो कौन सी है वो जो सेल करना चाहता हो? पकड़ी भी है। अच्छा, ये कितने माह की गबन है? ये माह की नहीं जी, तकरीबन इसको 20 दिन हो गए। अच्छा, ये 20 दिन हो गए, क्रॉस हो गई है। हाँ 20 दिन हो गए इसकी क्रॉस हो गई है और ये अच्छा, खा भी गई है। ये इसी बकरे से क्रॉस हुई है? इसी बकरे। बकरा तो छोटा लग रहा है मुझे। नहीं, तो ये बकरा छोटा नहीं है। जब ये 1.5 साल 2 साल 1.5 साल का होता है धुंधा, 14 महीने के लिए धुंधा होगा तो फिर इस बकरे को आप पहचान के दिखाना। मैंने अभी इसकी खुराक नहीं लगाई कुछ भी। अच्छा जी, क्योंकि ये मस्ती में है। अच्छा जी, फिर ज्यादा खराब करा है। अच्छा, अब ये 20 दिन हो गए इसको क्रॉस में। इसकी क्या डिमांड आपने रखी है? इसका जरा हमारा तो दिखाएं जरा। इसके पैसे की ऐसी चीज की कीमत नहीं हुआ करती, ऐसी चीज का हदिया हुआ करता है। अच्छा, ऐसी चीज का हदिया ये वाली बकरियां हैं? हाँ। अच्छा जी, इसको हो गए 20 दिन। क्या है इसकी हदिया, क्या है इसका हदिया? यही है कि मैं तो ये चाहता हूँ कि अभी तकरीबन मुझे उम्रे के पैसे मिल जाएं। उम्र के पैसे तो कोई नहीं देगा। उम्र तो आजकल तो भाईजान 1.5 लाख का नहीं होता। चलो 1.5 लाख का उम्र होता है, 1.5 लाख लाख दे दे। लाख नहीं 80,000 दे दे, कम से कम इसकी 75,000 से कम नहीं है। अच्छा, ये वाली बकरी ऐसी नस्ल की है, जैसा बकरा मिलाओगे वैसे ही बच्चे देगी। अच्छा, ये 2 बच्चे देती है? 3 क्या है? दो। 3। अच्छा, झूठ नहीं बोलूंगा, 3 नहीं देती, 2 दे मैं। अच्छा जी। एक बार मेरे पे पहले भी आई है, एक बार आई भी आवेगी। पिछले बार भी 2 दिए थे। ईब के भी अल्लाह करेगा 2 देवे। बाकी अल्लाह मालिक है, 2 देवे 1 देवे, वो अल्लाह को पता है। अच्छा जी। फिर इनका वो तो होता नहीं, अल्ट्रासाउंड तो होता नहीं। अच्छा जी। ये औरत का तो अल्ट्रासाउंड हो, जो इनका तो नहीं होता कि पता लगेगा हाँ अभी बकरियां औरत के पेट में बच्चा है, लड़की है, लड़का है। अच्छा जी। हाँ, आपको पता चल जाता है कि ये गबन खाड़ गए? आप तो कह रहे हो ये शौक कितने दिन से हो रहा है आपको? ये तजर्बा मुझे तकरीबन भाई मेरे, अब मैं क्या कहूँ, सन 1978 में मेरा वालिद 2 बकरियां लेके आया था पाकपतन से। अच्छा जी। उस वक्त वो सन 78 में 12,000 रुपए की 2 बकरियां लाया था। अच्छा, 12,000 की 2 बकरियां? उस वक्त सन 78 में जब घी 4 रुपए किलो था, दूध 2 रुपए किलो था, चीनी 4 रुपए किलो थी। अच्छा जी। हाँ, मजदूर की दिहाड़ी 4 रुपए थी। अच्छा, ये 12,000 की 2 लेके उसी दिन का आपको शौक हुआ? तकरीबन ये हो गए 78, 22 और 21, 43 साल पहले की बात है ये। आपकी उम्र कितनी है इस वक्त? मेरी उम्र इस वक्त तकरीबन 54 साल है। 54 साल? 54 साल। अच्छा जी। हाँ। उस वक्त आपकी उम्र कितना थी? उस वक्त मेरी उम्र ज़्यादा से ज़्यादा होगी, तकरीबन 8-9 साल। अच्छा, 8-9 साल 10 साल के करीब हो गया। अच्छा वो अच्छा। सीधे साधे आदमी थे भाई। बाप हमारा अनपढ़ था, लेकिन था हमारा बाप रिटायर फौजी, हुकूमत बरतानिया का फौजी था वो। अच्छा। उसने पेंशन भी मिले थी और यहाँ भी उसकी गनमैनी की नौकरी थी। अच्छा। जब रिटायर भी हुआ तकरीबन 12 साल उसने पेंशन भी ली। उसके बाद मेरी माँ ने भी पेंशन मिलती रही। अच्छा। मेरी माँ भी फौत हो गई, लेकिन हमने घर से बकरियाँ नहीं ख़त्म की। अच्छा, बकरियों का शौक आता रहा है ऐसे? अच्छा जी। हाँ जी। आपने पहले किया और जो है ना कोई बिजनेस था तेरे पास? नहीं, कोई? मेरे पास और कोई बिजनेस नहीं था। मैं रेडी लगाता था। अच्छा जी। रेडी थी मेरी, फ्रूट सब्जी की बेचता था। अच्छा जी। तो घास मेरा अल्हम्दुलिल्लाह सब्जी की रेडी में से हो जाता था इन बकरियों का। अच्छा जी। लेना पड़ता था, 5-4 रुपए का ले भी लेता था। अच्छा ऐसे ही अल्लाह 5-4 रुपए का घास देते हैं क्या? उस वक्त मिलता था भाई। उस वक्त 5 रुपए की गठड़ी मिली थी। अच्छा, गठड़ी 5 रुपए की? अब 300 रुपए माना था। अब तो अल्लाह का बना, हमारे अमाल खराब है, हमारे हुक्मरान ऐसे आ गए, उनको एहसास नहीं है कि गरीब आवाम की क्या गुजर रही है। अच्छा जी। हमारा वजीर आजम रोज पूजे दे देगा कि मैं ये कर रहा हूँ, मैं वो कर रहा हूँ, मैं वो कर रहा हूँ। एक आधा चीनी नहीं कंट्रोल हुई इस पर। अच्छा जी। हाँ, वो तो कहता है कि इंसान बचे ना बचे, माल बचे ना बचे, अल्लाह के बंदे ये भी अल्लाह की मखलूक है, इनका एहसास करेंगे तो अल्लाह हमारा एहसास करेगा, अल्लाह पाक हमने देगा। अच्छा जी। और ये तो वो माल है, इनको पालना सवाब है। अच्छा जी। लोग कहते हैं कि ये खसारे में होती हैं, बहुत सारे दोस्त हैं वो कमेंट करते हैं। खसारे में यूं होती हैं कि उनकी नीयत खराब होती है। अच्छा, नीयत खराब। हाँ, कोई काम भी है, कोई काम भी है, उसका दारोमदार नीयत पे चलता है। चाहे जितना बड़ा कारोबारी भी है, अगर उसकी नीयत खराब है तो उसका कारोबार एक ना एक दिन फेल हो जाएगा। अच्छा जी। हाँ, अगर उसकी नीयत खराब नहीं है, अच्छा, तो अल्लाह पाक उसको खसारा आएगा तो अल्लाह पाक उसी कारोबार में तो उसको वापस बहाल कर देगा। जैसे हमारे मुल्क के वजीर आजम देख लें मियाँ साहब। हाँ जी। हमें तो नहीं पता कि वो कैसे थे,
जी जी। अच्छा जी। लेकिन कहना लोगों का, सियासतदानों का कहना कि वो ये थे, करप्ट थे, फलां थे, इतने बड़ी मलकियत के मालिक होकर पड़े तो पराए टुकड़ों पर हैं। अच्छा जी। अपने घर भी नहीं आ सकते। अच्छा जी। हाँ, तो ये बातें होती है सारी नियत और अमाल, अमलों का दारो मदार नियत पे होता है। जिस नियत से अमाल करोगे उस नियत से अल्लाह पाक उनको अजर भी देगा और रिस्क भी देगा। अच्छा अच्छा। हाँ जी। और फिर एक बात और भी है कि इन बकरियों के जो बच्चे होते हैं, आगे नस्ल चलती है, कोई बेचना पड़ जाता है। मैंने कभी मंडी में जाकर नहीं बेची। अच्छा, मंडी से खरीद भी करके आते हो या नहीं? खरीद कोई अच्छी लगती है खरीद करके लिया हूँ, लेकिन मंडी में जाकर बेचना नहीं कदे भी। अच्छा जी। इसलिए नहीं कि मेरे बाप ने मुझे कहा था कि बेटे मंडी में से जानवर खरीद के लाइयो। अच्छा जी। मंडी में बेचने ना लेके जाइयो कभी भी। अच्छा जी। किले पे जो माल बिकेगा उसकी कदर अपनी है, मंडी में लेके जाएगा परले की मर्जी है। अच्छा जी। वो इसलिए मैं, एक हमारा करीबी दोस्त भी है, बच्चा भी है, उनके बड़ों के साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं, शादी गमी है। वो जवेद है, जवेद गोट फार्म जात का गबोल है। अच्छा जी। गबोल बिरादरी से ताल्लुक उसका, वो हमारे से लेके जावेगा। बच्चे मोहल्ले में से भी औरों से भी अच्छे रेट से लेके जावे। तुम्हारा नाम क्या? आपने नाम बताया था पहले? मेरा नाम मोहम्मद यामीन, जात मेरी कौम कुरैशी है, कुरैश कबीले से मेरा ताल्लुक है। हाशमी कुरैशी हूँ, यूँ ही नहीं कह रहा कि हाशमी कुरैशी हूँ। मेरे पे सिजरा नजफ है मौजूद है। अच्छा जी। हाँ जी। हमारे दादा जो थे वो बनारस में पढ़ के आए थे, आलिम थे। अच्छा और मैं देवबंद से उन्होंने पढ़ा, मदारस से देवबंद में से उन्होंने दीनी तालीम हासिल की थी। अच्छा जी। हाँ जी। और हमारे दादा के पास जो भी कोई आता था दम दरूद के लिए, जिन्नात की शिकायत या बीमारी, जिस पर भी हमारे दादा दम करते थे, अल्लाह के हुक्म से अल्लाह पाक उसको शिफा भी देते थे। अच्छा, माशाल्लाह। हाँ जी, ऐसे नेक पाक थे। ये मेरे दादा ने भी बकरियाँ पाली हैं। अच्छा जी। हाँ जी। आज ये कितनी बकरियां सेल करना चाहते हो? एक तो आपने दिखाई है वो, अगर कोई भाई मांग दे। 2 बकरियाँ हैं। अच्छा, अगर कोई भाई 50 दे दे तो वो आप दे देंगे या नहीं? जो बकरी आपने दिखाई थी वो मेरे भाई 50 में तो मैं इसकी टांग भी नहीं दूँ एक। क्यों जजाक भाई, गुस्से चिवे क्या है? ऐसी नस्ल की बकरियां मिलती नहीं है, ये नस्ल नापैद होती जा रही है। अच्छा। लोग वो मोहम्मदपुरी सफेद नुकरियों के पीछे भागते हैं। इस नस्ल की बकरियां मुझे दिखाएं, दिखाएं इस नस्ल की बकरियां मुल्क में कितनी है, गिनती करें। अच्छा ये जी। वो नस्ल है, इन बकरियों को इंसान अच्छी सीधी नीयत से पाले, सीधी नीयत से इनकी खुराक देवे। ये बकरियां गाय इतना दूध देती हैं, ये अच्छा 2.5-3 किलो टाइम का दूध देती हैं ये बकरियां। हाँ, ये बकरियां क्या खुराक देते हो इतना दूध देती हैं भाईजान ये बाबा जी? मेरे भाई मैं तकरीबन फी बकरी आधा किलो दलिया, आधा किलो चावल, अच्छा, और आधा किलो ज्वार। अच्छा जी। आधा ये किलो इनकी ज्वार, खुराक है। 3 और 5 बकरियों की 1 किलो खल, 1 किलो टुकड़े। अच्छा जी। और आला से आला मिक्सचर। अच्छा जी। और आला से आला दवाइयाँ। मैं अपनी दवाई नहीं लेता, जब भी इनको थोड़ी तकलीफ हो मैं प्राइवेट डॉक्टर के पास जाता हूँ। अच्छा। और सरकारी अस्पताल में तो वैसे मिलता कुछ नहीं अब। अच्छा जी। वहाँ तो जब भी जाए वो डॉक्टर हाथ खड़े कर लेते हैं कि हमारे पास कुछ नहीं है। जी जी। अच्छा जी। ये बकरी दिखाओ। अच्छा जी, हमारा दिखाओ बकरी का जरा। ये टाइम और दूध लेनी पी या दूध खत्म कर गई? अब दूध खत्म है इसका, अब दूध बिल्कुल भी नहीं है। बड़ी मुश्किल से 1 पाव दूध है टाइम का। अच्छा अच्छा जी। हाँ जी। ठीक है भाईजान, ठीक है। ये है फास्ट नंबर वाली। दूसरी कौन सी है जो सेल करना चाहते हो? दूसरी सेल करना चाहता हूँ ये है। अच्छा, ये वाली बकरी कितने की देंगे? ये बकरी 50 की दे दूंगा। नहीं नहीं बाबा जी, थोड़ा रेट भी ज्यादा है बाबा। नहीं, रेट ज्यादा ऐसी बकरी बाबा जी ये बकरियां, इसी तरह की बकरियां हम तो भजन 30,000 35,000 की देते हैं। 35,000 वाली बकरी मेरे भाई वो मंडी में मिलेंगी, ये भाड़े पे कहीं नहीं मिलेंगी आपको। मैं तो लेके आता हूँ बाबा जी। तो तू लेके आता है भाई मेरे, वो ऐसी लेके आते हो आप। कई हमारे भाई मुसलमान भाई हैं, बकरियों को 5-5 10-10 किलो आटे का पानी पिला के मंडी में ले आते हैं। अच्छा। और वो ये कहते हैं कि अब ये नवे दूध है, बस ये 15 दिन लेगी, ये 20 दिन लेगी। बड़ी किस्मत से कोई बकरी बचती है वो। अच्छा। हाँ, 5-5 किलो नल के साथ पानी डाल दे, बकरी यूँ लगती है जैसे कि बस अभी की अभी ब्यामिंग आई है। अच्छा, लेकिन होती वो खाली है। ठीक है भाई। अगर ये बकरी, इसी बकरी का ये भी कोई कितने दिन की ये कानफार्म है, कोई गबन है ये? हाँ, ये भी तकरीबन 25 दिन हो गए। इसको 25 दिन हो गए। हाँ। अगर कोई इसका आपको जो है ना भेजन तो 30,000 दे तो ये दे देंगे? हाँ मेरे भाई ना 30 की नहीं है। ठीक है, दे देना। ठीक है के ना बंदे, ये जिस दिन बयाने पे आवेगी, एक बच्चा भी दे दिया। 4 महीने का बच्चा इसका 40,000 रुपए का है। 4 माह का बच्चा? 4 माह का बच्चा। ये वो नस्ल है। अच्छा, ये कौन सी नस्ल है? ये मेरे भाई असल लैलपुरी है, प्योर लैलपुरी। अच्छा जी। हाँ, ये मोहम्मदपुरी है, राजनपुरी है, नुकरी। लोग यूं ही मर रहे हैं राजनपुरी और नुकरी बकरियों के पीछे। अच्छा जी। और लैल बकरी पूरी बकरियों पर कोई मेहनत तो करके देखे। अच्छा जी। ये गाय इतना दूध देते हैं। ये बकरी ये जो है ये कमजोर दिख रही है आपको, अब भी इसके नीचे आधा किलो दूध है। अच्छा जी। तकरीबन ये पिछले साल 12वें महीने की 10 तारीख को ब्याई थी। अच्छा जी। 1 साल होगा, अब भी टाइम का आधा किलो दूध दे रही है। अच्छा, माशाल्लाह। हाँ,
और अभी तो मैं इनको खुराक नहीं दे रहा बिल्कुल। ये जो लकड़ियाँ आप देख रहे हैं इन पे पल रही हैं। ये इतनी आपने ये शहर में बैठ के इतनी बकरियां की आप मेहनत करते हो, ये किधर से लेके आते हो ये दरख्त वगैरह? जंगल में से भाई लोगों से मोल लेते हैं, खरीदते हैं। कोई ऐसे पैसे से नहीं देता, मुफ्त नहीं देता, पैसे से लेके आते हैं। बहुत 20-20 किलोमीटर से लेके आते हैं। अच्छा, हाँ, दूर। रेड़े वाले को किराया देता हूँ, खुद नहीं चढ़ सकता दरख्त पे, जिस पे उसको उजरत देता हूँ, लेके आता हूँ। अच्छा माशाल्लाह जी बाबा जी। ठीक है बाबा जी, आपकी बकरियाँ अच्छी हैं माशाल्लाह से बेजान। ठीक है ना, मैंने वीडियो बनाई है, ये दिखाएंगे। अगर कोई भी दोस्त मांगेगा तो अपना नंबर बता देना। मेरा नंबर 0334 आगे 65 29 0334 65 29 092 65 29 092 ये नंबर है आपका। ठीक है ना भैया? हाँ, ये नंबर है। नाम मेरा फिर बता रहा हूँ, मोहम्मद यामीन कुरैशी, हाशमी कुरैशी हूँ। हाशमी कुरैशी, ये तहसील कोटचुटा, जिला डिवीजन डेरा गाजी खान। अच्छा ठीक है बाबा जी, मेहरबानी बाबा जी। ये अभी देखे ये बकरे ने बच्चे को मारा है। ख्याल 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 बकरे ने बच्चे को मारा है। ये है बच्चे का हालात देखे। ये पोता है जी मेरा। अच्छा जी, ये क्या करने आ गया था? इसकी शौक है कभी अपने बाबा के पास चीज लेने, पैसे हाथ में चीज लेने। अच्छा, इसको अभी बकरे ने टक्कर मारी है। अच्छा जी, चलो ठीक है बाबा जी, मेहरबानी, शुक्रिया बाबा जी। अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अंकल जी, बकरे ने टक्कर मारी, कौन सा बकरा है? कौन सा था? ये वाला था। अच्छा अच्छा ठीक है, बकरे को कहेंगे आपको नहीं टक्कर मारेगा। ठीक है, बाय बाय करना, बाय बाय करना। आपका नाम क्या है? नाम तो बताओ पहले। रुमान, मोहम्मद रुमान। मोहम्मद रुमान, ठीक है रुमान जी, ठीक है, अल्लाह हाफिज़। चलो आप ले रहा नहीं डर पता तो कहीं नहीं ना ना वा ना वा। हाँ कहीं नहीं था। ओ बापा साला में खड़सा रुकना पावी मुँह दिखा तुम पोला पोला मेरे पोला पोला में छिके रसे को छिके में लंबा थी तो भला ही हूँ।